स्नोरिंग या खराटे, ये एक ऐसा मर्ज है जिसकी आपको खुद कोई तकलीफ नहीं होती है, लेकिन इसका इलाज इसलिए ज़रूरी होता है कि बाकी दो चार लोग जो पास सोए हुए हैं वो बेचारे उनकी नींद खराब हो जाती है। ये कैसा ऐसा अजीबोगरीब मर्ज है कि जिसमें आप सुकून से सोए हुए हैं लेकिन बाकी लोग आपकी नींद से भी तंग आए हुए हैं। बाज लोग ये कहते हैं कि जी फलां बच्चा जो है वो बड़ा तंग करता है, इसको कोई नींद की गोली दे दें, कोई इसको नींद की दवाई दे दें, डॉक्टर साहब सारी रात जो चीखता चिल्लाता रोता रहता है ये सो जाए। लेकिन जो ही वो बच्चा सोता है तो उसके खराटे शुरू हो जाते हैं। अब वो खराटे शुरू होने की वजह से फिर भी नींद डिस्टर्ब होती है, तो इसलिए खराटों का इलाज बहुत जरूरी है और होम्योपैथी में खराटों का बेहतरीन इलाज मौजूद है।